गाइस पहले आप ये साउंड इफेक्ट सुनो। और ऐसे साउंड इफेक्ट एक वीडियो को प्रोफेशनल एंगेजिंग बनाने में बहुत काम करता है। और कॉमेडी वीडियो को एंगेजिंग बनाने के लिए साउंड इफेक्ट बहुत काम करता है। तो नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से ले, तो आज के वीडियो में वो बताने वाला हूँ। तो चलते हैं अब वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले गूगल एप्लीकेशन को ओपन करना। गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है कि माई, आपको लिखना है MYIN। आपको ये लिखना है MY, ये जो वेबसाइट का नाम है ना, ये आपको सर्च कर देना है। आप वीडियो को लोग कर देख लेना नाम, और फिर आपको क्रोम ब्राउजर में ओपन करना है। वेबसाइट ओपन होने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ये जितने भी साउंड इफेक्ट है नॉन कॉपीराइट है। जैसे कि मैं भी आपको एक, देखिए ये एक साउंड इफेक्ट है। ऐसे बहुत सारे देखो, कई सारे साउंड इफेक्ट है। और आप ऊपर सर्च करके भी आपके हिसाब से जो भी साउंड इफेक्ट है वो आप ले सकते हो सर्च करके। देखो बहुत सारे ऐसे साउंड इफेक्ट हैं यहाँ पर तरह तरह के, और ये सब नॉन कॉपीराइट है, कोई कॉपीराइट नहीं है। और इसमें देखो ये बहुत सारे है इसमें। और डाउनलोड करना है तो इस नाम पर क्लिक करना है, जो भी आपका नाम इफेक्ट होना है उसके नाम पर क्लिक करना, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना और डाउनलोड MP3 पर क्लिक करना। जैसे ही डाउनलोड MP3 पर क्लिक करोगे ये डाउनलोड हो जाएगा, और इसे ओपन पर क्लिक करके आप सुन भी सकते हो। ये डाउनलोड हो चुका है, जैसे कि देखो ये मेरा डाउनलोड हो चुका है। और ये आपके गैलरी में मतलब MP3 लाइब्रेरी में इसे हो चुका है। देखो ये मेरे हो गया सेम, देखो वो सेम आ चुका है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर देना। वंदे मातरम, राम जी।